CIET NCERT द्वारा प्रस्तुत है कक्षा एक के छात्रों के लिए कार्यक्रम कब की बात। बालक राम नागर द्वारा लिखित इस आलेख को प्रस्तुत कर रही हैं धृति चौधरी। कब की बात है भला? उस दिन जब सुनाई थी कहानी। हाँ, मानो बिल्ली की जो काली से गोरी बनने के चक्कर में बीमार पड़ गई थी। चलो आखिर में उसे समझ तो आ गई कि सभी रंग अच्छे होते हैं। अरे पर उस कांव कांव कौवे को क्या सूझी जिसने कौओं का नाम बदनाम किया, सब में अपनी हंसी उड़वाई। अरे हमने तो सारी कहानी बता दी, अब कहानी खत्म, पैसा हजम। नहीं बही, एक थी गांव गांव नगरी, काग नगरी। रहते थे उसमें कौवे ही कौवे। उन सब कौओं में से एक कौवा उड़ता उड़ता एक जंगल में गया। वहां उसने देखे बहुत सारे मोर। गोल गोल पंखे जैसे पर फैलाए नाच रहे थे। उस कौवे को मोरों का नाचना और उनके रंग बिरंगे पंख बड़े ही अच्छे लगे। कितनी ही देर वो मोरों को देखता रहा देखता रहा। जब मोर उड़ गए तो कौवा भी उड़कर अपनी काग नगरी में आ गया। आते ही अपने भाई बहनों से बोला, मुझे अपने पंख अच्छे नहीं लगते। अरे तुझे अपने पंख अच्छे नहीं लगते जिनसे तू उड़ता है? पंख तो अच्छे लगते हैं, उनका रंग अच्छा नहीं लगता, काला काला, छी छी। और क्या चाहिए तुझे, कौओं के पंख काले ही तो होते हैं। नहीं नहीं, पंख हो तो रंग बिरंगे मोरों जैसे। कौए के भाई बहनों ने उसे बहुत समझाया पर उसने एक न सुनी, बस एक ही हट पकड़ ली। पंख हो तो रंग बिरंगे मोरों जैसे, पंख हो तो रंग बिरंगे मोरों जैसे, मोरों जैसे। और फिर वो लगा सोचने, मैं जंगल में हर एक मोर से एक एक पंख मांग लूंगा, लेकिन मोरों ने पंख ना दिए तो? नहीं नहीं, मैं मांगूंगा नहीं, कहीं पड़े हुए मिल गए तो उठा लूंगा। और सचमुच उस दिन कौवे ने देखा, कल जहां मोर नाच रहे थे वहां उनके बहुत सारे पंख गिरे हुए हैं। बात यह है बच्चों कि मोर अपने पुराने पंख गिरा देते हैं और पुराने पंखों की जगह नए पंख निकल आते हैं। हाँ तो काव काव कौवे ने उन गिरे हुए रंग बिरंगे मोर पंखों को अपनी चोंच में उठा लिया और एक कोने में जाकर मोर पंख अपनी पूंछ में खोस लिए। अरे वाह, मजा आ गया, अब मैं कितना सुंदर लग रहा हूँ, मेरे काले काले पंख छिप गए। अब तो कौवा खुशी के मारे उछल उछल कर गाने लगा, देखो देखो मेरे पर रंग बिरंगे मेरे पर, देखो देखो मेरे पर रंग बिरंगे मेरे पर, लगता मैं कितना सुंदर रंग बिरंगे।
बात करूंगा, कौओं में अब नहीं रहूंगा और न उनसे बात करूंगा, कौओं में अब नहीं रहूंगा। और दूसरे कौओं ने जब ये सुना तो वे उसे समझाने के लिए आगे बढ़े, पर वो तो यही रट लगाए रहा। कौओं सूरत नहीं दिखाओ, चलो सामने से हट जाओ। कौओं सूरत नहीं दिखाओ, चलो सामने से हट जाओ। मेरा तुमसे मेल नहीं है और एक सा खेल नहीं है। मेरा तुमसे मेल नहीं है और एक सा खेल नहीं है। मोरों के संग खेल खेलता, मोरों के संग अच्छा लगता। मोरों के संग खेल खेलता, मोरों के संग अच्छा लगता। मोर ही भाई मोर ही बहना, मुझको मोरों में जा रहना। मोर ही भाई मोर ही बहना, मुझको मोरों में जा रहना। कोई मोरनी होगी सहेली जो बूझेगी मेरी पहेली। कोई मोरनी होगी सहेली जो बूझेगी मेरी पहेली। एक जानवर ऐसा जिसकी दुम पर पैसा, एक जानवर ऐसा जिसकी दुम पर पैसा। सिर पर कलगी पूंछ पे चंदा, सिर पर कलगी पूंछ पे चंदा। एक जानवर ऐसा जिसकी दुम पर पैसा। मोर बने कौवे को लगा उसकी दोनों पहेलियों का जवाब जंगल के सभी मोर दे रहे हैं। उसे लगा जैसे इधर उधर यहाँ वहाँ सब जगह मोरों के गाने ही गाने गाए जा रहे हैं। सुंदर है ये मोर, है ये मोर। कैसा सुंदर है ये मोर, कैसा सुंदर है ये मोर, कैसा सुंदर है ये मोर, कैसा सुंदर, कैसा सुंदर, कैसा सुंदर है ये मोर, है ये मोर। कैसा सुंदर है ये मोर, कैसा सुंदर है ये मोर। कितनी सुंदर इसकी पास, कितनी सुंदर इसकी पास। देख ललक जा सी है आ, देख ललक जा सी है आ। मोरों के पंख खोसकर मोर बना कौआ इतना खुश था, इतना खुश था कि वो झट से उड़कर वहां जा पहुंचा जहां सचमुच के मोर नाच रहे थे। मोरों के पंख लगा लिए तो क्या हुआ, उस कौवे को मोरों जैसा नाचना तो आता नहीं था। लगा उल्टे सीधे पांव पटकने, उल्टा सीधा मटकने। एक बात तो मटकते मटकते गिर ही पड़ा। मोरों ने देखा तो खिलखिलाकर हंस दिए और फिर सब एक साथ बोले, कौन हो तुम? मैं हूँ मोर। तुम हो चोर, चोर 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 चोर। हमारे पंख चुराकर पूंछ में खोस लिए तो क्या तू कांव कांव कौवे से मोर बन गया? भाग यहाँ से, नहीं तो ऐसी मार लगाएंगे कि नाचना तो क्या, कांव कांव करना भी भूल जाएगा। और सारे मोर उस पर टूट पड़े और जितने रंग बिरंगे पंख उसने खोसे थे खींच कर बाहर निकाल लिए। मुझे छोड़ दो, मुझे छोड़ दो, मुझे छोड़ दो। अब तो कौवा लगा रोने, मुझे छोड़ दो, छोड़ दो, मुझे छोड़ दो। कौवे से मोर बनने की ये बात जल्दी ही सारे जंगल में फैल गई। सब तरफ उस कौवे की बड़ी बदनामी हुई।
इतनी बदनामी कि पूछो नहीं। किसी तरह मोरों से जान बचाकर वो कौवा भागा और काग नगरी में आकर रुका। लेकिन बच्चों, क्या काग नगरी के कौओं ने उसे रोते हुए देखकर उसे अपने यहां रहने दिया? उसे रोते हुए देखकर एक बूढ़ा कौवा बोला, आह अरे ढीठ, तुझे कितनी बार समझाया था हमने, आह तूने हमारी एक ना मानी, अब अपनी जिद का मजा ले, आह अब क्यों आया हमारे पास, अब उन्हीं के पास जा जिनके लिए हमें छोड़ा था, आह। और फिर सब कौवे उसे चिढ़ाते हुए बोले, चला था काग से मोर बनने, छी छी छी, चला था काग से मोर बनने, छी छी छी। और फिर वो सारे कौवे जो कहानी सुनाने से पहले हमारे पास आ गए थे, खुश होकर बोल उठे, भला क्या, जाते अपने गांव, काव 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 हम जाते अपने गांव, काव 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 हम जाते अपने गांव। आओ बच्चों, चंपा दीदी के साथ गाना गाएं। आइए चंपा दीदी। धम्मक आता हाथी, धम्मक धम्मक जाता हाथी, धम्मक धम्मक आता हाथी, धम्मक धम्मक जाता हाथी, धम्मक धम्मक आता हाथी, धम्मक धम्मक जाता हाथी, धम्मक धम्मक आता हाथी, धम्मक धम्मक आता हाथी, धम्मक धम्मक जाता हाथी, धम्मक धम्मक आता हाथी, धम्मक धम्मक जाता हाथी, अपनी सूंड उठाता हाथी, अपनी सूंड उठाता हाथी, अपनी सूंड गिराता धम्मक आता हाथी, धम्मक धम्मक जाता हाथी, धम्मक धम्मक आता हाथी, धम्मक धम्मक जाता हाथी, धम्मक धम्मक आता हाथी, धम्मक धम्मक जाता हाथी, धम्मक धम्मक आता हाथी, प्रस्तुति CIET NCERT नई दिल्ली भारत।